आज मैं एक छोटी सी बीमारी का नाम बताने जा रहा हूं कि जो बहुत कॉमन है, लेकिन जब हो जाए तो वो बहुत तंग करती है। उसका नाम है हिकअप्स, भाव हिचकी। जो हिचकी है दोस्तों, कई बार वो बहुत तंग करती है। इसका कारण क्या होता है कि जब हम फूड खाते हैं तो फूड में कई बार हम लोग अपना कोऑर्डिनेशन में कमी रह जाता है। भाव कि जब हम खाना खाते हैं तो ध्यान इधर उधर हुआ तब भी हो जाता है। लेकिन जो साइंटिफिकली क्या है कि जो अपना डायाफ्राम है, लंग्स के नीचे जहां होता है एक डायाफ्राम, वो डायाफ्राम जो लंग्स के थोड़ा अलग हो जाता है, जिसकी वजह से वो हिचकी आती है।